तो ने कहा जो सबसे आसान तरीका है, रात को ढंग की नींद चाहिए और सुबह पूरा दिन अच्छा चाहिए। तो भ्रामरी पर इतनी ज्यादा न्यूरोसाइंस रिसर्च कर चुकी है, अगर आप भ्रामरी करने के बाद अपना MRI करवा लो या अपना EEG करवा लो, आपको पता लगेगा आपका ब्रेन का लेवल चेंज हो गया। और इससे इजीएस्ट प्राणायाम कोई नहीं। भ्रामरी होता है जब आपने सारी सेंसेस बंद कर लेते हो, टंग को फोल्ड करते हो, पूरे ऊपर लगाते हो, आपके दांत टच नहीं होने चाहिए, लिप्स टच होंगे, आप हमिंग साउंड निकालोगे आप। और जैसे आपने 4 काउंट के लिए अंदर सांस ली, और जब हमिंग साउंड निकालोगे तो कम से कम 8 काउंट तक बाहर निकालो। ये लॉन्ग होना चाहिए। एक भी कर लिया ना, ब्रेन का लेवल चेंज हो जाएगा।